अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर वफियत होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। और सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं, तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। गुजारिश है मेरे भाई, आपने वीडियो शुरू से रहना, आपने एंड तक आपने कंप्लीट आपने देखनी होगी, क्योंकि आज मैं आपको जो वीडियो बना के आपको दिखा रहा हूँ ना, बहुत एक लाजवाब क्वालिटी की अल्हम्दुलिल्लाह बकरियाँ आपको इसमें पट्टे मक्खी चीनी सिर्फ आपको नस्ल आपको दिखाऊंगा, इसमें और कोई भी नस्ल नहीं दिखाऊंगा। लेकिन ये बहुत ही लाजवाब क्वालिटी की स्पेशल वीडियो मैं आपको दोस्तों को भाइयों को दिखा रहा हूँ। और ये उन दोस्तों के लिए जो मुझे काफ़ी कॉलें करते थे, कमेंट करते हैं, यार यूसुफ भाई हमें मक्खी चीनी, हमें पट्टे, हमें अच्छे वाले और मुनासिब प्राइस में हमें दिखाएं और चीज़ भी अच्छी हो, प्राइस भी मुनासिब हो। आज मेरे दोस्त आपको जो रेट आपको देने वाला हूँ, इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब देने वाला हूँ। पाकिस्तान के वैसे भी जितनी गोट फार्म है ना, मैं अपने भाइयों को 5 से 10 हज़ार फीस जानवर आपको सस्ता देता रहता हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों की सपोर्ट है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं विरासत से काम कर रहा हूँ, हर तरह की मेरे पास बकरियाँ, तमाम क्वालिटी की यहाँ पे बकरियाँ मौजूद होती हैं। अगर ये लाट आप खरीदना चाहते हैं मेरे भाई, कल या परसों वाले दिन आप डेरा गाजी खां बिस्मिल्लाह फार्म पर आप पहुँच जाएँ, आप इस लाट के मालिक बन जाएँ। ये वैसे मैं आपको बैक कैमरे दिखाऊंगा, लाट भी आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा, सारी बात आपको तफसीलन आपको बताने लगेगा हूँ। आपको इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। अगर मेरे भाई आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी निशान को प्रेस करके ऑल पे कर लें, तक मज़ेदार वीडियो मैं अपने भाइयों को दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, मैं आपको बैक कैमरे दिखाता हूँ, आप तफसीलन आप इनको दोबारा भी चेक कीजिए। जी मेरे भाई, आप ये देखें माशाल्लाह, ये मैंने आपको ये बैक कैमरे से आपको ये मक्खी चीनी, आपको ये पट्ठों की लाट अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। लाजवाब क्वालिटी की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह, आपके सामने हर बकरी इसमें एक से बढ़कर एक आपको देखने के लिए मिलेगी। ये अभी ना क्रॉस होने वाली है मेरे भाई, इसमें मेरे भाई मैं आपको बताऊँ कोई भी क्रॉस नहीं हुई, क्रॉस होने वाले तकरीबन 2-2.5 महीने तक ना ये, और 3 महीने तक ये सब के सब ये क्रॉस हो जाएंगी। आपके सामने हर जानवर इसमें एक से बढ़कर एक है। जो मेरे भाई आप इसकी लाट को खरीदना चाहते हैं ना, कल या परसों वाले दिन आप डेरा गाजी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर आप पहुँच जाए, इंशाल्लाह आपको सस्ते मुनासिब आपको रेट देने वाला हूँ। टोटल मैं सबसे पहले आपको बताऊँ, लाट के सब टोटल जानवर जो आपको दिखा रहा हूँ, ये 30 जानवर के लाट अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। देखिए आपके सामने ये बकरियां मस्ती कर रही हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ रही हैं आपके सामने, और माशाल्लाह हर बकरी इसमें एक से बढ़कर रह के खुश नसीब जो मेरा भाई है ना, वो मुझे जितना जल्दी कोई कॉल करेगा ना, उसी का ये इसी लाट का वो मालिक बन जाएगा। बाकी जो रेट वगैरह जो मैं आपको इंतहाई मुनासिब देता हूँ। वैसे मेरे भाई आप जहाँ से भी दिल करे आप वहाँ से खरीदें, लेकिन जब डेरा गाजी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर आप आएंगे ना, इंशाल्लाह आपको किसी गोट फार्म के आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये तमाम के तमाम मेरे भाई हैं भी जानवर मुंह से कीड़े हैं, इसमें कोई 2 दान 4 दान नहीं है। लेकिन वैसे मेरे भाई आप अगर पहली बार बिजनेस कारोबार करना चाहते हैं ना, आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट जो है ना, यह मक्खी चीनी नस्ल है। क्योंकि मेरे भाई ये मक्खी चीनी जो है ना, ये हार्ट होती है, क्योंकि मौसम वगैरह पे ना ये कवरेज कर लेते हैं, जहाँ भी इलाके में रखे ना, जिस जगह पे सर्दी गर्मी भूख प्यास सबको ये बर्दाश्त कर लेती है। सबसे ज़्यादा ये नए बंदे के लिए बेस्ट है, क्योंकि मेरे भाई ये इनके खुराक जो है ना, वो भी इनकी बहुत ही कम आम जो खुराक होती है, इनको जैसा भी हल्के से हल्का चलो डालना आराम से आप इनको डाल सकते हैं। इसमें कोई भी जानवर ऐब नुक्स वाला नहीं है। और माशाल्लाह भूखे जानवर की वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। भूखे जानवर की वीडियो बनाने का मकसद क्या होता है, इसमें जानवर जो है सही तरह से कम फार्म में नजर आ जाते हैं। बाकी ये देखें माशाल्लाह इनकी एज जो मैं आपको बताऊं मेरे भाई, कम से कम इनकी एज जो है ना 8 महीने से ना 10 महीने तक 11 महीने तक इनकी एज है। और ये देखें माशाल्लाह हर जानवर इसमें एक से बढ़कर एक है माशाल्लाह। टोटल लाट के हिसाब से 30 जानवर हैं इसमें मेरे भाई। मैंने सिर्फ एक बकरा इसमें छोड़ा हुआ है। इसमें कलर जो आ रहा है लाल कलर आ रहा है, खट्टा मक्खी चीनी कलर आ रहा है, और कलर आपके सामने मेरे भाई माशाल्लाह ज़बरदस्त है। कल या परसों वाले दिन आप आ जाएं डेरा गाजी खां में मेरे भाई, बहुत ही ज़बरदस्त आपको लाट मिलने वाली। ये बकरा हमने छोड़ा हुआ, ये देखें माशाल्लाह, ये देख लें। बाकी चीज़ें मेरे भाई आपके सामने, रेट आपको इंतहाई मुनासिब दूंगा। आप जो दिल में सोच रहे होंगे ना हमें यूसुफ भाई यही रेट देगा, इंशाल्लाह उससे मैं आपको कमी पेशी के साथ आपको रेट दूंगा। जब रेट सुनगा आपका दिल भी खुश हो जाएगा। और ये देखें माशाल्लाह चलती फिरती बकरियां आपको दिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। भूखे जानवर हैं आपके सामने, हर जानवर इसमें एक से बढ़कर एक है मेरे भाई। जितना मेरे भाई लाजम नहीं आप लाट उठा लें, जितना मेरे भाई आपके पास गुरफत है, जो आपके पास गुंजाइश है ना, अपनी गुंजाइश अपनी गुरफत के मुताबिक रखें। भले 4 रखें, भले 5 रखें, 10 रखें, 15 रखें, जितना भी आपके पास गुंजाइश है। मैं सिर्फ अपने भाई को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, अपना बिजनेस करें, अपना कारोबार करें। अल्हम्दुलिल्लाह अपने बिजनेस में अपने कारोबार में बहुत ही बरकत है मेरे भाई। मैं उन दोस्तों को भी गुजारिश करता हूँ जिसका रकबा ज़मीन वगैरह है ना, उनके पास जानवर नहीं है मेरे भाई, आप भी फार्मिंग कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी इसी तरह की फार्मिंग करें अल्हम्दुलिल्लाह, आपको भी बहुत ही फ़ायदा होगा मेरे भाई।
اس میں میرے بھائی آپ کو اچھی کوالٹی والے میں نے آپ کو جانور دکھا دیا. امید ہے مجھے آپ کو یہ جانور آپ کو بہت ہی پسند آئیں گے. باقی اگر اس میں اپنی مرضی کی چوائس بھی کرتے ہیں 2 4 5 10 15 بھی لینا چاہتے ہیں آپ کو اتنا بھی مل سکتے ہیں. اگر اس میں آپ کو پسند بھی آتی ہے آپ کو پسند کے مطابق لے سکتے ہیں میرے بھائی. یہ دیکھ لیں اگر لاٹ لیں لاٹ کا ایک ریٹ ہوگا, اگر اپنی مرضی کے لیں پھر ان کا ریٹ کرنا تھوڑا بہت فرق ہی ہو جائے گا. باقی یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہر بکری اس میں ایک سے بڑھ کر ایک آپ کو دیکھنے کے لیے ملے گی. یہ مکھی چینی اور اچھے کلر میں ماشاءاللہ میں آپ کو بکریاں دکھا دی ہیں. اور آپ جتنا فوراً جتنا جلدی کریں گے میرے بھائی اتنا آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ لیٹ ہو جاتے ہیں پھر کہتے ہیں یار جسے بھی ہم اسی لاٹ کی خاطر آتے ہیں, کیونکہ میرے بھائی الحمدللہ ہر روز کے مہمان آ رہے ہیں, اور جیسے آپ بھائی آتے ہیں اور بھی اسی طرح کے بھائی آتے ہیں, لیکن ہر روز کے مہمان آپ بھی الحمدللہ جتنا جلدی ہوگے آپ کو فائدہ ہوگا میرے بھائی. کیونکہ اگر یہ سیل ہو جاتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں یار جسے بھی ہم اس لاٹ کے لے آتے ہیں ہمیں یہی لاٹ چاہیے. کل جب پرسوں والے دن آپ 1 2 دن میں الحمدللہ آ جائیں, آپ اس لاٹ کو لے کے جائیں, مالک بن جائیں. کیونکہ یہ بکریاں جو ہے میرے بھائی سال میں 2 بار بچے دیتے ہیں, 6 ماہ میں 1 بار بچے دیتی ہے. اگر خود بھی سوچے میرے بھائی 6 مہینے میں کتنے بچے بنتے ہیں اس بکریوں سے علاوہ 60 بچہ بنے گا. اس سے علاوہ ویسے 2 بھی دیتے ہیں 3 بھی دیتے ہیں, وہ تو نصیب کی بات ہے. ویسے میکسیمم 2 کا حساب لگا رہا ہوں, 60 بچہ بنتا ہے میرے بھائی. اسی طرح آپ برکت والا کام ہے الحمدللہ. لیکن ویسے بھی اپنا خرچہ آپ خود نکال لیتے ہیں. ان کا اچھا ٹھیک ٹھاک خاصا دودھ ہوتا ہے, ان کا خرچہ وہاں سے پورا ہو جاتا ہے, آپ کی جیب سے کوئی بھی خرچہ نہیں لگے گا. باقی ٹھیک ہے میرے بھائی, امید ہے میں نے آپ کو اچھی باتیں کی ہوگی, اچھے جانور آپ کو دکھائے ہوں گے. آپ اگر لینا چاہتے ہیں کل جب پرسوں آ جائیں. آل پورا پاکستان میں میری کارگو سروس موجود ہے, میں کارگو بھی کرتا ہوں. اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے, موسٹ ویلکم, آئیں ہمیں خدمت کرنے کا موقع دیں, خود بھی آپ آ سکتے ہیں. اگر اس لاٹ کو آپ کل پرسوں نہیں بھی آتا, آپ اس لاٹ کو رکوانا چاہتے ہیں, آپ ٹوکن بنا لگوا کے آپ اس لاٹ کو رکوا بھی سکتے ہیں. جو جانور دیکھ رہے ہیں میرے بھائی آپ کو یہی جانور آپ کو ملیں گے. باقی ان کا ریٹ میرے بھائی آپ کو دینے والوں صرف آپ کو ان کا ریٹ جو آپ کو بہت انتہائی مناسب, ان کا جو ریٹ ہے میرے بھائی صرف آپ کو فائنل ریٹ ہوگا, جس میں کمی پیشی آپ کو کر کے آپ کو ریٹ دوں گا. صرف آپ کو دینے والوں صرف 19,500 کے حساب سے. لاٹ میرے بھائی آپ کو 19,500 کے حساب سے مل گی. بکرا بھی ساتھ ہوگا. باقی ٹھیک ہے میرے بھائی, آپ انتہائی مناسب نے آپ کو ریٹ دے دیا. ویسے پاکستان کے جتنے بھی گوٹ فارم ہیں چاہے یوٹیوب پہ آپ ریٹ چیک کر رہے ہیں, آپ کو ایسی لاٹ آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا. کیونکہ بات میرے بھائی چھوٹی بڑے کی نہیں ہوتی, بات نسل کی ہوتی ہے. باقی ٹھیک ہے میرے بھائی, اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا, آپ میرا چینل سبسکرائب کریں, ساتھ ہی گھنٹے سے پریس کر کے آل پہ کر لیں. ذمہ ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے میرے دوست, ہمیں دیجیے اجازت. اوکے, اللہ حافظ.